आपको एक दो और बहुत इंटरेस्टिंग टाइपराइटर्स दिखाता हूँ। ये वाला टाइपराइटर अगर आप देखेंगे तो ये हिंदी अल्फाबेट्स वाला टाइपराइटर है। जैसा मैंने आपको बताया, बहुत लैंग्वेजेस में टाइपराइटर्स आते थे। उसके अलावा आपको एक और टाइपराइटर दिखाता हूँ जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। ये आपको सामने दिखेगा, कॉन्टिनेंटल। आप इसकी अगर कीज को फोकस करेंगे तो आपको दिखेगा बिल्कुल राउंड कीज हैं और बहुत ही यूनिफॉर्म हैं। सो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा डिजाइन एलिमेंट होता था जो कि हमें नजर आता था राउंड की एस्पेक्ट्स में कि हमें इसको फोकस करके चलना चाहिए। आपको एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूँ। ये रॉयल, आपको यहाँ रॉयल टाइपराइटर में दिख जाएगा। वो ऊपर ब्लू वाला आपको टाइपराइटर दिख रहा है, ये उसका बिल है 1934 का। 235 रुपए में तब के जमाने में खरीदा हुआ, विद डिस्काउंट 201 रुपए नेट। सो आपको वो टाइपराइटर रॉयल पोर्टेबल टाइपराइटर कंपनी का दिख रहा है। तो जैसा मैंने कहा कि हर टाइपराइटर और हर उसके साथ आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी लिख जाएगी। अब आपको शायद लग रहा होगा 201 रुपए में टाइपराइटर मिल जाता था, पर 201 रुपए एक बहुत बड़ा अमाउंट था। आज की डेट में आपके एप्पल के बराबर 2 लाख रुपए का आ रहा है।